दिल्ली एनसीआर की सबसे पुराने डॉग मार्केट की वीडियो लेके आ चुका हूं। इस वीडियो को अगर आप लोग कंप्लीट देख लेते हो तो आपके घर पे भी या तो जर्मन शेफर्ड या फिर शिट्जू बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के आज होने वाले हैं। इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना और लाइक जरूर कर देना। और जितने भी हमारे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी के लिए एक ऑफर भी मैं लेके आया हुआ हूं। तो अगर आप लोग नए सब्सक्राइबर्स हो और आप लोग को नहीं पता हमारे चैनल पर क्या ऑफर मिलते हैं आप लोगों को डॉग्स खरीदने पे, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है गाइस, लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना कि आप लोग अपने किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं, यानी कि दिल्ली में, एनसीआर में या इंडिया में किस जगह से दिख रहे हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहली डॉग ब्रीड अपने पास है, यहां पे देख सकते हैं जर्मन शेफर्ड। गाइस, सबसे ज्यादा डिमांड आने के बाद मैं ये जर्मन शेफर्ड की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं। आप लोगों ने इतना ज्यादा सपोर्ट किया था पिछली वीडियोस में, हमारे पास कम से कम 40 डॉग हमने सेल किए हैं। आप सभी भाइयों को हमने सेल किए हैं और बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के सेल किए हैं। ठीक है, उसी के बाद आप सभी लोगों के बहुत सारे प्यार और कमेंट के बाद मैं दोबारा से वीडियो लाया हूं जिसके अंदर शिट्जू भी है और ये जर्मन शेफर्ड आपके स्क्रीन के ऊपर है। देखो, जर्मन शेफर्ड के बारे में बता देता हूं। तो यहाँ पे अपने पास शॉर्ट कोट में भी रहेगा, मीडियम कोट में भी रहेगा और लॉन्ग कोट में भी रहेगा। 3 वैरायटीज होती हैं। आप लोगों के हिसाब से अगर आप लोगों को जो भी पसंद आता हो, आप पहले गूगल करके जो भी आपको पसंद आओ आप वो वाली जो वैरायटी है आप ओनर से डिमांड कर सकते हैं। मेरा ही नंबर है, बेसिकली आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। आपको जो भी पसंद आएगा उसके हिसाब से आपको रेट बता दिया जाएगा। और साथ ही साथ आपको अगर वैक्सीन लगवानी है, बाहर वैक्सीन लगवाओगे 2-2.5 हज़ार रुपये लगते हैं, हमसे लगवाओगे आपको चीपेस्ट प्राइस में वैक्सीनेशन भी करवा के दे देंगे, तो वो भी आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके रेट की, तो देखो रेट मैंने बताया कि डिपेंड करता है क्वालिटी के ऊपर। मार्केट में जो भी रेट होगा उससे सस्ता ही देंगे आपको, ज़्यादा महंगा नहीं देंगे। ब्रीड की गारंटी लाइफ टाइम रहेगी आप लोगों की, मतलब क्वालिटी ऐसा नहीं है कि जर्मन शेफर्ड दिया और बाद में पता चल रहा है कि वो शिट्जू निकल रहा है। गाइस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मार्केट में ऐसा होता है बट हमारे यहाँ ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट डॉग ब्रीड यहाँ पे आप लोगों की सबसे ज़्यादा पसंदीदा डॉग ब्रीड जिसके लिए आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करते हो वो है शिट्जू। गाइस, मैं बता रहा हूँ, लिटरली बता रहा हूँ, आप लोगों ने इतने ज़्यादा कमेंट्स किए ना शिट्जू के लिए कि मैं दोबारा से वीडियो लेके आ रहा हूं जिसमें मैंने अपना ही नंबर डाला हुआ है। अगर आप लोगों को चाहिए शिट्जू, मैं आप लोगों को घर बैठे डिलीवर करता हूं पूरे दिल्ली एनसीआर में। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आप ओनर से या फिर हमारे दिए गए नंबर पे हमारी टीम से कांटेक्ट करो। कांटेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी प्रोसीजर बताया जाएगा फॉलो करके आप पेमेंट वगैरह करके आप उसको मंगवा सकते हैं। पेमेंट अगर आप पूरी की पूरी भी मुझे देते हैं, आपको पता है सारे पैसे आपके सेफ हैंड में, मेरे हाथ में रहने वाले हैं, कहीं भी इधर उधर नहीं जाने वाले हैं। तो इस चीज़ का बिल्कुल भी टेंशन मत लेना कि हम एडवांस में नहीं देंगे या कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी। आपको पता है मैंने इसीलिए इन सब चीज़ों को, प्रॉब्लम को सॉल्यूशन डालने के लिए ही मैंने अपना नंबर डाला है। ठीक है, और अगर आप लोग डिलीवरी चाहते हो, देखो डिलीवरी पूरे दिल्ली और एनसीआर में जो डिलीवरी का चार्ज होता है वो कम से कम 2,000 रुपये होता है, लेकिन आपका भाई आपको यहाँ पे थोड़ा डिस्काउंट दे देगा। ठीक है, तो आप डिलीवरी भी हमसे करवाते हैं, आपको आने की जरूरत नहीं है। पता है दिल्ली में पूरा पानी भरा हुआ है, तो आप अपने घर पे रहिए और आनंद से बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के डॉग मंगवाइए, वो भी सस्ते दामों के ऊपर। शिट्जू का मेल यहाँ पे 15,000 रुपये का है, फीमेल यहाँ पे 13,000 रुपये की है। डिपेंड करता है क्वालिटी के ऊपर। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बस इतना ही।